ये देखो किस्मत किस्मत व्लॉग मैंने अभी एक्सपोर्ट को लगाया एंड गए 10 मिनट से ये बस यहीं पे अटका हुआ है। मैं क्या करूँ? फाइनली गाइस फॉर द सेकेंड टाइम आ गए हम ग्राफिक कार्ड लेने। SMPS भी कल SMPS रह गया था। पार्ट चेक कर लेना सारे। मैं ग्राफिक कार्ड सब सेम लगाए है ना अपने ऑर्डर के अनुसार। नहीं तो मालूम चला झोल मारा उसने। ग्राफिक कार्ड भी चेक करते आते ना कौन सा है। हाँ, फिर उधर कंपनी देखेंगे ना। अपन ने उसको कौन सी बोली थी? MSI नहीं पर 2070 या सुपर। हाँ, ऐसा वो चेक करते आएंगे ना। हाँ, वो देखना पड़ेगा। बाय द वे ला पहले नीचे जाना पड़ेगा ना। हाँ शायद नहीं, हाँ नीचे जाते हैं। गाड़ी अंदर लगा। ओ माय गॉड, ट्रैफिक इधर लगा देता तो आगे है ना जगह। अरे इधर निकालने को प्रॉब्लम हो जाएगा। पकड़। कल मैंने जीन्स पहनी थी और इसने ट्रैक पैंट पहनी थी। आज मैंने ट्रैक पैंट पहनी, इसने जीन्स पहनी है। इधर नीचे फाइनली हाथ में आर्टिक्स अपने पीछो इधर पीछे जाए। अरे ऐसा क्या पकड़ता है? चलना तू निकलना है। नहीं, अरे एडिटिंग में लोचा आता है ना वो। अच्छा फाइनली गाइस मेरे हाथ में 2070 सुपर। मैं बनूंगा टेक्निकल मंकू जी। पीछो। अरे यार ऐसे ऐसे क्या अरे तो फिट बैठना चाहिए ना। तो मैं पीछे जाता बस। हेलो गाइस, मैं और टेक्निकल मंकू जी, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। आज अनबॉक्स करूंगा जोटेक का RTX 2070 सुपर। तो चलिए शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं इसमें 2 पंखे। हाँ तो कैमरा आड़वा ही ले लेना पूरा। नहीं ले ही ले, ऐसा ही कर लेते। चल। इसमें 2 पंखे यहाँ पे दिया गया है। कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन जिसको हम भाव नहीं देते। देखते हम यहाँ पे सीधा रे ट्रेसिंग और GDDR6 और 8 GB की तरह 8 GB की इसकी मेमोरी। तो अभी गेम बजाना शुरू करेंगे। है मेरे पास, तो मेरे इसमें से ले लियो। हाय हाय। वैसे शो करना है ग्राफिक कार्ड निकालने के बाद थोड़ा। हाय हाय। मतलब यही चीज़ के लिए अपन रुक रहे थे कब आएगा। हाय हाय। पूरा बैक साइड पूरा एकदम जोटेक का अपने पास।
गाइस फाइनली पीसी आ गया। थक गया ब्रो, मयंक भी बहुत थक गया, मैं भी बहुत थक गया, दोनों के हालत बहुत स्कैम हुआ हमारे साथ, लाइक लेजिट बहुत स्कैम हुआ हमारे साथ। बहुत ज़्यादा। चलो अभी कल वीडियो पे प्यार दिखाना एकदम बहुत ज़्यादा, सब्सक्राइब जरूर करना, बहुत से लोग सब्सक्राइब नहीं करते, सुना है 52% नहीं करते भाई। सब्सक्राइब करके ही जाना, वही तो। बहुत मेहनत की आप लोगों के लिए। चलो चलो गाइस, बाय बाय। बोनस क्लिप्स बाय वाईजे। दोस्तों अभी पीसी लेने के बाद इधर आए खाना खाने को। ये बहुत पुरानी जगह है हमारी, अरबी के टाइम हफ्ते में 3 बार इधर ही पड़े रहते थे, पहले ही गाले खाते थे, डांट पड़ती थी, पर इधर ही रहते थे। बस सेम भी बताएंगे तुमको। भाई सिंपल सी चीज़ ये है, पकड़ तो कर, तू पकड़, मेरे हाथ में कर रहे। पहली बात तो स्कैम, हम लोग गए RTX 2070, ओके, बोला 5-10 मिनट में आएगा, बट आया नहीं। कल की बात, आपने क्या क्या ऑर्डर किया? पनीर क्रिस्पी, वेज हक्का नूडल, वेज फ्राइड राइस। फिर उसके बाद आज का दिन 3-3:30 बजे तक है, कुछ कॉल नहीं आया। यश का कॉल आता है 5 बजे, हाँ रफ्तार में घर आ जा, रफ्तार में। मैं रफ्तार से निकला, घर पे आया, फिर उधर से हम लोग राहुल ट्रेडर्स के पास गए। राहुल ट्रेडर्स के पास जाने के बाद वो पट्टा बस काम कर रहा है, वो खुद देख रहा है, ये वायर इधर ही है ना, ये वायर इधर ही है ना। नहीं, मैं जो कर रहा हूँ सही कर रहा हूँ। पीसी रेडी हो गया, नीचे लेके गए सब कुछ टेस्ट करने के लिए, ओके। अब टेस्ट हो रहा नहीं, विंडोज़ बस स्टार्ट हो रहा, फिर रीस्टार्ट हो रहा। वो बंदे ने पिन विन निकाली, हमको लगा हो गया कांड, और वो बोल रहे हाँ तो तुम लोग कल आ जाना, ऐसी ट्यून थी उसकी, हाँ तो तुम ही लोग उदय ही हो जाएगा, मतलब हम हमारा 6 घंटा बर्बाद बर्बाद। करे, वाह। बट हमने डिसाइड कर लिया था कि आज लेके ही जाना है पीसी, कुछ भी करके, है ना। अभी कितने बज रहे, 9:30 से ऊपर, है ना। घर आए, हमने पीसी रखा, हाँ तो फिर हम फिर से ऊपर लेके गए, उस बंदे ने कुछ किया, पीसी चालू हो गया। फिर एनवीडिया कंट्रोल पैनल खोला तो एनवीडिया कंट्रोल पैनल खुल रहा नहीं, फिर वो अपडेट को लगाया। फिर उसके बाद हम लोग चेक कर रहे साउंड ड्राइवर एंड ऑल, वो चल रहे नहीं। फिर वो अपडेट हुए, उधर से हेडफोन लेके आए, वो सब बस घूमे ही जा रहे। मतलब 5 घंटे हम बस घूमते रहे, इधर से उधर, लाइक सेकेंडरी वेटर उधर के लिए हो गए, कामगार। फिर सब हो गया, बिलिंग, घर पे आए। घर पे आने के बाद पीसी रखा। अभी तुम लोग को शॉर्ट वो मिलेगा, स्नैप टाइम लैप्स।